Good morning class. We were on lesson number 10, the organs of a government. So we have discussed by far half of the lesson and the remaining topics we are going to discuss today. Okay children, so let's begin with the topic administrative system, or you can say administrative executive. Here we are going to see what are the major functions of an administrative system or an administrative executive. The political executive frames various policies in different fields. So this political executive is a person who frames policies. वो ऐसी policies बनाते हैं अलग अलग fields में. So the detail and the efficient implementation of these policies is done by the administrative executive. तो जो political executives हैं जो frame करते हैं policies और उस policies को अच्छे से implement हो, उसकी detail study हो, efficient way में वो implement हो, उस चीज़ का ध्यान कौन रखता है? Administrative executive. The administrative executive advises and guides the state executives in the matter of policy. तो policy related जब कोई बात हो तो state executive को कौन guide करता है? Administrative executive. तो अगर कोई आपसे पूछे कि कौन policies frame करता है तो वो political executive, और वो policies implement हो रही है या नहीं वो check करता है administrative executive. और administrative executive state executive को advise कर सकता है, guide कर सकता है ताकि वो अच्छे से policies को बना सके. It provide required informations and figures. और administrative executives इस policies को frame करने के लिए जो required informations हैं, required figures हैं, वो यानी इतने % लोग इस condition पे हैं, ऐसे सारे figures, ऐसे सारे numerical values भी provide करता है. However, the political executive is not bound to follow the advice of it. पर जो political executive है वो जब frame कर रहा है policies, तब administrative executives जो advice दे रहे, जो guidance दे रहे हैं, उस guidance को follow करना है या नहीं वो ज़रूरी नहीं है. duty है administrative executive की वो guide करे political executive को, पर वो guidance को accept करना है या नहीं वो political executive पर है. okay? No matter how important or welfare oriented are the policies, laws, if they are not efficiently implemented by the administrative executive, then its purpose is meant. यानि कितनी भी अच्छी पॉलिसी हो, कितना भी वो वेलफेयर ओरिएंटेड हो, मतलब लोगों के लिए बेटरमेंट के लिए हो, कितना भी वो इम्पॉर्टेंट हो, अगर वो लॉ अच्छे से इम्प्लीमेंट नहीं किया गया एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफ एग्जीक्यूटिव से, सो उसका जो पर्पस है वो वेस्ट जाएगा. ओके, सो इट टोटली डिपेंड्स अपॉन हाउ इट इज़ बीन इम्प्लीमेंटेड. Thus, the administrative system provides the necessary backup to the executive in the formulation and implementation of policies. इसलिए जो administrative system है वो एक अच्छा backup provide करता है executive officers को, ताकि वो अच्छे से policies form कर सके और उन policies को implement भी करवा सके. Expert and professionally efficient and experienced public servants in the field of foreign relation, defense, security forces, international trade and commerce, nuclear energy, energy production, distribution, banking, insurance, foreign exchange are the backbone of the government. तो जो भी experts हैं, जो professionals हैं, जो trained हैं, experienced हैं, जो government employees हैं, इन जो भी मेंशनड फील्ड हैं उन सब में, वो सब गवर्नमेंट को बैकबोन प्रोवाइड करता है, एक सपोर्ट प्रोवाइड करता है. और कलेक्टर इज़ अपॉइंटेड एज एन एडमिनिस्ट्रेटिव हेड एट डिस्ट्रिक्ट लेवल. तो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे एडमिनिस्ट्रेशन वर्क करने के लिए एडमिनिस्ट्रेटिव हेड के तौर पर कलेक्टर को अपॉइंट किया जाता है, हुज ऑफिस इज एट जिला सेवा सदन. Their experienced knowledge, administrative insight, broad experience, prediction, administrative efficiency helps them to carry out the administration effectively. यानी जो कलेक्टर की नॉलेज है,
उनकी जो एडमिनिस्ट्रेटिव इनसाइट पॉलिसीज हैं, उनका जो ब्रॉडर एक्सपीरियंस है, उनकी जो पहले फ्यूचर प्रिडिक्ट करने की क्षमता होती है, एडमिनिस्ट्रेटिव एफिशिएंसी जो है, वो सब की हेल्प से वो एक प्रॉपर एडमिनिस्ट्रेशन वर्कआउट करते हैं. फॉर द ऑर्गन्स ऑफ द गवर्नमेंट द स्टेट एग्जीक्यूटिव एक्ट एज अ ब्रेन बिहाइंड द वेलफेयर ऑफ द पीपल. तो जब गवर्नमेंट के ऑर्गन्स डिफरेंट पार्ट्स की बात हो तो स्टेट एग्जीक्यूटिव क्या करता है, वर्क्स एज अ ब्रेन, वो आइडियाज देता है पब्लिक वेलफेयर के डिसीशन के लिए. ओके, वेयर एज द एडमिनिस्ट्रेटिव एग्जीक्यूटिव इज लाइक द लिम्स. और एडमिनिस्ट्रेटिव एग्जीक्यूटिव जो होते हैं वो होते हैं लाइक अ एन इनएप्लीकेबल रिलेशन बिटवीन द पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव एंड द एडमिनिस्ट्रेटिव एग्जीक्यूटिव इज द प्री रिक्वेस्ट फॉर द स्मूथ गवर्नेंस ऑफ द स्टेट. तो कोई भी स्टेट के गवर्नेंस स्मूथली हो, प्रॉपर वे में हो, इसलिए एक प्रॉपर बैलेंस, एक बेटर रिलेशनशिप एडमिनिस्ट्रेटिव एग्जीक्यूटिव और पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव के बीच में होनी चाहिए, तो ही वो गवर्नमेंट गवर्नेंस, स्टेट गवर्नेंस बेटर वे में वर्क करेगी. द पावर एंड इन्फ्लुएंस ऑफ द गवर्नमेंट इज बिकमिंग मोर सेंट्रल इन द ब्यूरोक्रेसी. यानी जो पावर और इन्फ्लुएंस, यानी जो ताकत, जो इन्फ्लुएंस जो गवर्नमेंट की है, वो सेंट्रल, बहुत ज़्यादा ही सेंट्रल फॉर्म में आ रही है इन दी ब्यूरोक्रेसी. और नेपोटिज्म, करप्शन, डिसऑनेस्टी, इनएफिशिएंसी, मिसकंडक्ट, एस्केपिज्म्स, ये सब क्या हैं, ब्यूरोक्रेसी के इविल्स हैं. इविल्स मतलब ये सब का होना नहीं चाहिए. ओके, तो यानी नेपोटिज्म मतलब कि जब हायर पोस्ट में फैमिली का कोई मेंबर हो तो वो उसकी की फैमिली को सपोर्ट करके आगे लाए, या कोई फेवरिज्म नहीं होना चाहिए. करप्शन, यू नो, डिसऑनेस्टी, इनएफिशिएंसी, या मिसकंडक्ट, या फिर एस्केपिज्म, ये सारे टर्म्स यू आर अवेयर, राइट? तो ये किसी भी फील्ड में इविल्स की जरा ही ट्रीट होंगे, तो ये ब्यूरोक्रेसी के इविल्स हैं. सो टू कंट्रोल सच इविल्स लोकपाल और लोक आयुक्त इज नीडेड. तो यानी ऐसी सब नेगेटिव इविल्स को कंट्रोल करने के लिए किसकी नेसेसिटी है, लोकपाल या लोकायुक्त की ज़रूरत है. टू स्टॉप द करप्शन गुजरात स्टेट गवर्नमेंट हैज स्टार्टेड एन एंटायर सेपरेट डिपार्टमेंट बाय द नेम ऑफ एंटी करप्शन ब्यूरो. हमारे गुजरात स्टेट में गवर्नमेंट ने ऐसे करप्शन को स्टॉप करने के लिए एक सेपरेट डिपार्टमेंट का फॉर्म किया है जिसका नाम है एंटी करप्शन ब्यूरो, और उसका टोल फ्री नंबर है 1800-2334-4444. और पीपल कोई कभी भी इस नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सके, कंप्लेंट फाइल कर सकते हैं. Political stability is expected from the administrative system as there is a government comprising of different political parties. तो government की जब बात होती है तो अलग अलग political parties है उसमें, उन सबको एक साथ well governance, well administration के साथ ले जाने के लिए political stability की necessity होती है. इसलिए पॉलिटिकल स्टेबिलिटी इज़ एक्सपेक्टेड फ्रॉम द एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम, ताकि सारे अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज़ को एक साथ गवर्न करके ले जा सके. द एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम हेल्प अस टू एक्सेल द डेवलपमेंट ऑफ द गवर्नमेंट बाय इम्प्लीमेंटिंग वेरियस डेवलपमेंट स्कीम्स एंड प्रोग्राम्स. एट द एंड वॉट वी नीड द वेलफेयर ऑफ द पीपल, है राइट? डेवलपमेंट स्कीम्स हों, प्रोग्राम्स कंडक्ट हों, उसके लिए एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम शुड एक्सेल द डेवलपमेंट ऑफ द गवर्नमेंट. फॉर दैट दे हैव टू डेवलपमेंट स्कीम्स एंड प्रोग्राम्स नीड टू बी इम्प्लीमेंटेड. Governance at a local level. It is extremely difficult to carry out the governance of the entire nation from a single place as a central government has too many responsibilities. Central government के पास बहुत सारी responsibility होने की वजह से ये possible नहीं है कि वो अकेले ही पूरे नेशन को गवर्न करे, तो डिफ़िकल्ट टास्क बन जाता है. तो द पावर को हमने क्या किया है, डिसेंट्रलाइज्ड कर दिया है. यानी ये ऑब्जेक्टिव है कि हर प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हो, नीड्स सबकी सेटिस्फाइड हो, एक्सपेक्टेशंस सेटिस्फाइड हो, जो लोगों की एस्पिरेशंस हैं उसे सेटिस्फैक्शन मिले. तो इन सब के लिए क्या किया है, पावर को डिसेंट्रलाइज किया है, मतलब डिफरेंट पार्ट्स में डिवाइड किया है. बाई डिसेंट्रलाइज
exercising the power, the administration can be carried out easily and efficiently. मतलब जब पावर को डिस्ट्रीब्यूट कर ले, डिसेंट्रलाइज कर ले, तो जो एडमिनिस्ट्रेशन वर्क है वो आसानी से और एफिशिएंटली कैरीड आउट हो सकता है. तो एट लोकल लेवल वी हैव द इंस्टीट्यूट ऑफ लोकल सेल्फ गवर्नेंस. एंड जब विलेज, टाउन और सिटीज़ में एडमिनिस्ट्रेशन की बात हो, तो जो रिप्रेजेंटेटिव्स जिन्हें वोट के थ्रू हम लोग ही इलेक्ट करके सिलेक्ट करते हैं, वो एक लोकल इंस्टीट्यूट फॉर्म करता है, दैट इज़ इंस्टीट्यूट ऑफ लोकल सेल्फ गवर्नेंस. ओके, फॉर द एडमिनिस्ट्रेटिव एफिशिएंसी ऑफ जियोग्राफिकल रीजन्स, रिस्पॉन्सिबिलिटीज और फंक्शंस को गवर्नमेंट में डिवाइड की है टू द लोकल ऑर्गेनाइजेशंस. और म्यूनसिपैलिटी, म्यूनसिपल कॉरपोरेशन में इंस्टीट्यूट ऑफ लोकल सेल्फ गवर्नेंस फॉर अर्बन एरिया, विलेजेस के लिए अलग से वन कैन फाइंड ग्राम पंचायत, तालुका पंचायत है, डिस्ट्रिक्ट पंचायत. मतलब एडमिनिस्ट्रेशन स्मूथली कैरीड आउट हो, इसलिए अलग अलग लेवल पे पावर को डिसेंट्रलाइज किया है. तो इंस्टीट्यूशंस ऑफ लोकल सेल्फ गवर्नेंस गिव्स ट्रेनिंग विच इज़ अवेलेबल फॉर इलेक्शंस, वोटिंग, ड्यूटीज, रिस्पॉन्सिबिलिटीज, एडमिनिस्ट्रेशंस, रूलिंग, अपोजिंग पार्टीज, सबके लिए इंस्टीट्यूट्स ऑफ लोकल सेल्फ गवर्नमेंट में ट्रेनिंग दी जाती है. इट गिव्स अपॉर्चुनिटी ऑफ सेल्फ डेवलपमेंट और ऑल द पॉलिसीज आर इम्प्लीमेंटेड एट लोकल लेवल फर्स्ट. तो जो भी पॉलिसीज हैं वो लोकल लेवल पर पहले इम्प्लीमेंट की जाती है. वो एक चांस देता है टू इम्प्रूव द लुकिनेंस ऑफ एट द अपर लेवल टू. और लोकल सेल्फ रूल ऑर्गेनाइजेशंस आर नोन एज द ट्रेनिंग स्कूल्स, लेबोरेटरीज ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल इम्प्रूवमेंट इन द डेमोक्रेसी. 1992 में एंटायर कंट्री में पंचायती राज अर्बन इंस्टीट्यूशन ऑफ लोकल सेल्फ गवर्नेंस भी एग्जिस्टेंस में आई थी. अब हम देखेंगे थ्री टायर स्ट्रक्चर ऑफ पंचायती राज, जिसमें पहला है इंस्टीट्यूशन ऑफ लोकल सेल्फ गवर्नमेंट एट द रूरल लेवल. ओके, तो ग्राम पंचायत है, तालुका पंचायत, डिस्ट्रिक्ट पंचायत, ये सब एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर के पार्ट हैं. हर ऑर्गेनाइजेशन एक म्यूचुअल जॉइंट टॉप टू बॉटम रखता है. एट लोअर लेवल्स द पंचायती राज इन ऑर्डर दैट द local development task schemes and welfare oriented programs are carried out efficiently, these organizations are provided with required funds and means. तो पंचायती राज के हर लेवल पे लोकल डेवलपमेंट टास्क हो, स्कीम हो, वेलफेयर ओरिएंटेड प्रोग्राम्स हैं, वो कैरीड आउट होते हैं ताकि उन वो वेलफेयर ऑफ द पीपल के लिए वर्क कर सके. और उस चीज़ के लिए उनको फंड्स और वो वर्क करने के लिए जो मनी रिलेटेड चीज़ें चाहिए होती है वो प्रोवाइडेड है. There is the chief of the district panchayat, various chairmen of various committees of the district panchayat, administrative head DDO, district development officer, main office of the district panchayat, district headquarters में situated है. मतलब अलग अलग post available है ताकि rural area में administration properly carried out हो सकता है. सिमिलरली जो लीडर है, जो इलेक्टेड विंग के लीडर हैं, वो प्रेसिडेंट की पोस्ट पे इलेक्ट होते हैं. और हेड ऑफ दी जो एडमिनिस्ट्रेटिव विंग है वो तालुका डेवलपमेंट ऑफिसर TDO. और लोकल लेवल पे हमारे पास सरपंच है जिसे पीपल खुद वोट के थ्रू इलेक्ट करते हैं. और एडमिनिस्ट्रेटिव हेड है तलाटी का मिनिस्टर, वो हैंडल करते हैं एडमिनिस्ट्रेशन वर्क ऑफ पंचायत. और जो विलेज इन विच द इलेक्शन एंड सरपंच आर एनोनिमस इलेक्टेड आर डिक्लेयर्ड एज सामरस विलेज, जहाँ पे एनोनिमसली बिना वोटिंग के इलेक्शंस के बिना सरपंच डिक्लेयर होते हैं, उसे हम सामरस विलेज डिक्लेयर कर देते हैं एंड दे आर ऑनर्ड बाय अ प्राइस. सेकेंड इज अर्बन इंस्टीट्यूट ऑफ सेल्फ गवर्नेंस. So as per 74th constitutional amendment, the urban areas were provided with urban institute of self-governance. उसकी एरिया के पॉपुलेशन के हिसाब से अर्बन इंस्टीट्यूट ऑफ सेल्फ गवर्नेंस उनको प्रोवाइड की गई थी इन एज पर दी 74th constitutional amendment. और फर्स्ट लेवल पे म्यूनसिपैलिटी, सेकेंड लेवल पे म्यूनसिपल कॉरपोरेशन एंड थर्ड लेवल पे महानगर मेगा सिटी निगम. और ये थ्री विंग्स वर्क करती है अर्बन इंस्टीट्यूट ऑफ सेल्फ गवर्नेंस में. और एक मेयर इलेक्ट होता है फॉर द मेजॉरिटी ऑफ विंग.
Apart from this, there are chairmen of various committee corporators as per various ward. और वार्ड वाइज रिजर्वेशंस होते हैं फॉर वुमेन. रिजर्व कास्ट के लिए अभी अलग से ही रिजर्वेशंस होते हैं. ओके. वेरियस कमिटीज कैरीड आउट वेरियस रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ मैनी फील्ड इन द डिसेंट्रलाइज्ड मैनर. सिटी प्लानिंग, लैंड रिफॉर्म्स, रोड्स, ब्रिजेस, फ्लाईओवर, ब्रिज कंस्ट्रक्शन, वाटर मैनेजमेंट, सीवेज मैनेजमेंट, सिविल डेवलपमेंट, एनवायरमेंटल फैसिलिटीज, फायर डिपार्टमेंट सर्विस, हेल्थ, एजुकेशन, कल्चरल एंड एंटरटेनमेंट, सिटी स्केल डेवलपमेंट, डेवलपमेंट ऑफ मॉर्चिक क्रिमिनेटेरियम, ग्रेवयार्ड, रिमूवल ऑफ सेल स्लम, ओवरऑल डेवलपमेंट एक्सेट्रा आर कैरीड आउट बाई द अर्बन इंस्टीट्यूट ऑफ सेल्फ गवर्नेंस. और इसके लिए जो फंड की ज़रूरत होती है उसे मैनेज करने के लिए कलेक्ट किया जाता है फ्रॉम द पीपल अंडर द पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, PPP, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप. और टैक्स कलेक्ट किए जाते हैं फ्रॉम द पीपल एंड द गवर्नमेंट ग्रेड्स. और एडमिनिस्ट्रेटिव हेड जो म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के होते हैं, म्यूनसिपल कमिश्नर, अंडर हिम देर आर जोनल हेड्स जो टेक्निकल और एडमिनिस्ट्रेटिव नॉलेज प्रोवाइड करते हैं और वेरियस ऑफिसर्स भी उनके अंडर वर्क करते हैं. क्रेडेंशियल रिलेशनशिप इज एसेंशियल बिटवीन द इलेक्टेड विंग और एडमिनिस्ट्रेटिव विंग ताकि जो वर्क कैरिड आउट हो रहा है वो वेलफेयर ऑफ द पीपल के लिए प्रॉपर हो. नेक्स्ट इज जुडिशरी. द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया हैज एक्सपेक्टेड द आइडल्स दैट ऑल इट्स सिटीजन शुड हैव सोशल, इकोनॉमिकल एंड पॉलिटिकल जस्टिस. यानी जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया है उसके हिसाब से जो आइडल्स एक्सेप्टेड हैं उसमें सिटीजन्स को सोशल, इकोनॉमिकल और पॉलिटिकल जस्टिस प्रोवाइडेड हो. इसके लिए जो भी एविटेबल सोशल ऑर्डर्स हैं वो एस्टैब्लिश किए जाते हैं. मतलब इफ एनी पर्सन ब्रेक्स एनी लॉ देन ही इज आइदर पनिश्ड और फाइंड बाय द जुडिशियरी. मतलब कोई भी पर्सन हो अगर कोई भी लॉ को ब्रेक करता है तो उसे पनिश किया जाता है या तो फिर फाइन लगाया जाता है बाय द जुडिशियरी. द जुडिशियरी चेक्स वेदर द लॉज आर इन अकॉर्डेंस विद द कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन. तो जब भी कोई नया लॉ फ्रेम होता है तो वो लॉ कॉन्स्टिट्यूशन में प्रोवाइडेड प्रोविजंस के अंदर ही फिट बैठता है, यानी ये जुडिशियरी चेक करती है. एंड इफ़ द लॉ इज़ नॉट कंसिस्टेंट विद द कॉन्स्टिट्यूशन इट डिक्लेयर्स द लॉ अनकॉन्स्टिट्यूशनल एंड वॉइड. मतलब अगर कोई लॉ कॉन्स्टिट्यूशन के अंडर, प्रोविजन के अंडर नहीं आता तो उस लॉ को जुडिशियरी अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर लेती है. मतलब वॉइड डिक्लेयर कर देना यानी स्टॉप कर देना, वो लॉ फिर इम्प्लीमेंट नहीं होता. इफ फेडरल सिस्टम पावर्स एंड फंक्शंस आर डिवाइडेड अमाउंट यूनियन स्टेट एंड सेंटर इज द फंक्शन ऑफ द जुडिशियल सिस्टम टू सी दैट बोथ द सेंट्रल एंड द स्टेट गवर्नमेंट कैरी आउट देयर ओन वर्क विदाउट इंटरफेरिंग विद ईच अदर्स वर्क. तो देखो फेडरल सिस्टम में पावर्स और फंक्शन को प्रॉपर एडमिनिस्ट्रेशन वर्क करने के लिए दो यूनिट्स यानी स्टेट यूनिट और सेंट्रल यूनिट में सेपरेट किया गया है ताकि पूरा बर्डन सेंट्रल पर नहीं आए ना ही पूरा बर्डन स्टेट पर जाए, ताकि पूरा वर्क जब डिस्ट्रीब्यूट होगा तो एडमिनिस्ट्रेशन प्रॉपरली वर्क हो. तो वो फंक्शन जुडिशियरी सिस्टम का ये है कि वो चेक करे कि सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट अपना वर्क प्रॉपरली कैरीड आउट कर रही है या नहीं. और जब वो अपना वर्क करे तो वो चेक करना पड़ता है कि वो किसी और के वर्क में इंटरफियर तो नहीं कर रही. अंडरस्टूड. When any dispute arises between the central and the unit state, then they are solved by the Supreme Court. पर इन केस सेंट्रल और स्टेट यूनिट में कोई भी इशू हुआ तो उस इशू को सॉल्व करने का, उस डिस्प्यूट को सॉल्व करेगा कौन? सुप्रीम कोर्ट. द इंडियन जुडिशरी इज कंटिन्यूस एंड लीनियर. के तो जो इंडियन जुडिशरी है वो किसी पे भी डिपेंड नहीं है, इंडिपेंडेंट डिसीजन ले सकती है, वो लीनियर वे में अपना डिसीजन सुनाती है. एट द टॉप ऑफ द सेंट्रल लेवल देयर इज अ सुप्रीम कोर्ट, मिडल लेवल पे स्टेट लेवल पे वी हैव हाई कोर्ट और एट द बॉटम लेवल वी हैव ट्रायल कोर्ट्स, सिविल कोर्ट्स, क्रिमिनल कोर्ट्स और वेरियस सबॉर्डिनेट कोर्ट्स जो लोअर लेवल पे या बोल सकते हो ग्रास रूट लेवल पे
वर्क करती है. सो दैट्स इट अबाउट द लेसन. दिस वॉज अ क्वाइट अ लेंथी लेसन, बट मेक श्योर दैट यू आर रीडिंग इट, गो थ्रू द वीडियो, एंड इफ देर इज एनी डाउट और एनी वर्ड दैट यू हैव नॉट अंडरस्टूड यू कैन आस्क मी, बट मेक श्योर दैट यू रीड द लेसन. ओके, एंड वट एवर पी डी एफ इज कमिंग इन द ग्रुप, मेक श्योर दैट यू राइट इट इन योर नोटबुक. ओके, थैंक यू फॉर लिसनिंग.